वेलकम बैक टू आवर चैनल ट्रैवलिंग बर्ड। और आज है फ्लाईओवर में नया वाला फ्लाईओवर, हाँ, जो कुछ ही दिन पहले बना है, काफ़ी सुंदर है ये वाला। और आज हम लोग जा रहे हैं मेरा बाइक का टायर चेंज करने के लिए MRF टायर पे। वो बेलतला के पास में ही है, लेकिन प्रॉपर एड्रेस मेरे को अभी मतलब पता नहीं है, मैप में देख के जाना पड़ेगा। वहाँ पे पहुँच के आपको प्रॉपर एड्रेस बताएंगे, है ना। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो पहुंच गए हैं MRF टायर। देखिए ऊपर में भास्कर वेट कर रहे हैं। अभी हम लोग का टायर चेक करेंगे। एक साइज बड़ा होगा क्या इसमें? फिर हम लोग एक साइज बड़ा ले रहे हैं, ये वाला 150। कोरा से बोली कॉले चलिए। और हम लोग ने यहाँ से टायर ले लिया है MRF हिंदुस्तान टायर से, लेकिन यहाँ पे फिटिंग नहीं होता है। तो हम लोग उसके पास में बहुत सारा दुकान था ना, तो वहाँ पे भी फिटिंग नहीं हुआ। तो अभी हम लोग जाएंगे आपका बखुसा चारियाली, उसके सामने मतलब फिटिंग का दुकान है कुछ, तो उन्होंने बताया कि वहाँ पे हो जाएगा। तो अभी यहाँ से निकलते हैं और वहाँ पे चलते हैं। और अभी हम लोग बखुसा चारियाली नहीं गया, मतलब यहाँ के पास में गैरेज है और यहाँ मिल रहा है, मतलब फिटिंग हो रहा है टायर। ये इसको देखो, ये बल्ले बल्ले कर रहा है। भैया का नाम क्या है? आपका नाम? निखिलेश शाह। निखिलेश शाह भैया हम लोग का टायर चेंज कर रहे हैं। क्या हुआ? ये वाला भैया हम लोग को आगे वाला भी टायर लगा के देंगे। मतलब हम लोग को मिला नहीं, हम लोग पहले गए थे हमारे शोरूम पे, लेकिन वहाँ पे हम लोग को टायर नहीं मिला। तो ये भैया हम लोग को भी लगा के देंगे। इनका हालत देखिए। हम लोग का पहले कितना था? 140/70 था, और अब अभी हम लोग का नया वाला है 150/70 शायद से। और ये इसका ग्रिप भी अच्छा है पहले वाला से। उन्हें 150/60 लिखा हुआ है इसमें। ये ज़्यादा एक्साइट। और तेज चला पाएंगे हम। हाँ मैं ना नहीं, ये वाला लगाने के बाद ना तो सीट हाइट कम हो जाएगा सच्ची में। आप चला पाएंगे तो कि दिखाया था मैंने। अब बहुत लंबे होना है, दिखा रहे हैं। टायर हम लोग का लग रहा है और अभी तो घूमेंगे फिरेंगे, ऐश करेंगे। इनको देखिए, इनका तबीयत खराब है इसलिए ज़्यादा कुछ बोल नहीं रही है, नहीं तो पटर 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 करती रहती है पूरा दिन, शांति नहीं देते। आज देखिए शांति मिल रहा है। नहीं, मज़ा नहीं आया। अब पटर पटर करते हुए ज़्यादा अच्छा लगता है। पतर पतर मेरा मुँह आधा भी दिखा रहे हो। मैं पूरा दिखा। हम लोग का बाइक का टायर लग गया है नया, सामने और पीछे दोनों का नया नया टायर देखिए भैया ने लगा के दिया, थैंक यू। तो अभी निकलते। वाह, आगे आगे वाह वाह, आज तो पार्टी चाहिए। इन्होंने नया टायर लगा लिया है तो नहीं नहीं मैंने नहीं इनको... नहीं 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 सुनिए, नहीं नहीं, ये आज हमको पार्टी देंगे। मैं क्यों दूंगी? नहीं। आपने लगाया ना नया मैंने लगाया टायर। तो क्या हुआ? इतना रुपए से लगाए नहीं हो माँ, मैं तो देख के मतलब पागल सुनो, हूँ। मैंने लगाया तो मेरा खर्चा हुआ, अभी पार्टी कौन देगा? आप मैं क्यों दूंगा? मेरा खर्चा हो गया ना। ये आप दोगे, नहीं पार्टी ये आप देगा ना, देंगे। मैं क्यों ये दूंगी? पार्टी देंगे आज। ये उसका खिलाएंगे मुझे। हाँ ठीक है ठीक है। हाँ यार, तुम भी क्या याद रखोगे? मैं खिला नहीं, दूंगी। हम याद रखते हैं, हम याद रखने में विश्वास रखते हैं। ओके
खिला अभी हमको दूंगी, पार्टी 10 रुपए की पुचका खिला दूंगी, उसमें कौन सा बड़ी बात 10 रुपये की पेप्सी मेरा बाइक। मेरा बाइक पे। तो अभी हम यहाँ से निकल के कहीं और मिलते हैं। टायर वहाँ पे हम लोग चेंज कर लिया, फिर वहाँ से हम लोग निकल गए और यहाँ पे पहुँचे गुवाहाटी सेंट्रल जू रोड में। हाँ, और यहाँ पे लाइक मेरा बाइक का पोल्यूशन फेल हो गया है, 1.5 ईयर का फेल हुआ है। तो हम लोग को इन्होंने बताया कि लाइक कि यहाँ पे हम लोग का हो जाएगा, लेकिन वो 7 दिन के लिए वैलिड है, और 7 दिन के अंदर मेरे को DT ऑफिस में जाके फ़ाइन देना पड़ेगा 500, तब जाके मेरा लाइक पोल्यूशन का सर्टिफिकेट मिलेगा। तो अभी हम यहाँ से चलते हैं, अभी हम लोग जाएंगे 80 रोड। फिर लाइक हम लोग का बाइक में कुछ स्टिकर्स लगाना है, आपको दिखाएंगे वहाँ पे जाके। इंटरेस्टिंग वाला स्टिकर्स लगेगा। तो अभी चलिए, और यहाँ लगाया है, यहाँ पे लगाया है। आज मेरे को चूना लग गया, पता है 200 का। इनको सुबह भी चूना लगा, फिर टायर में गया। मैं बोल नहीं सकता कैसे चूना लगा, नहीं तो हम लोग को पुलिस पकड़ के लेके जाए। हाँ, आज पैसा ही पैसा जा रहे हैं इनका। दिन खराब है मेरा आज। नहीं, टायर तो हाँ, इम्पोर्टेंट टायर वो तो हो गया, लेकिन बाकी सब में लाइक मेरा दिन खराब है। कोई बात नहीं, अभी चलिए। हाँ, और अभी हम लोग आए हैं दुकान के अंदर। हम लोग आगे 80 रोड है, यहाँ पे आप लोग इनके यहाँ पे हम लोग बनाएंगे हम लोग का लोगो, यूट्यूब का लोगो, ट्रैवलिंग बर्ड। और ये भैया हम लोग का यूट्यूब का ये बना रहा है, और हम कैसे बनते हैं लाइक हम लोग का स्टिकर सब ये वाला मशीन पे बनता है। ये भैया बना के देंगे हम लोग को। फिर हम लोग का यूट्यूब का नाम आ जाएगा हम लोग के बाइक के ऊपर। कमेंट में कुछ भी इतना उदास है। मैं कहाँ उदास, आप लोगों को लगा मैं उदास, तो मैं उदास नहीं हूँ। दिख के नहीं लग रहा है आपको? बस थोड़ा सा इतना मतलब खुश रहती है। थोड़ा सा मतलब मैंने तबीयत इनको खराब, बोला भी नहीं। तबीयत खराब है थोड़ा सा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। मुझे अच्छा नहीं लगता है। तो मैं क्या करूँ, तबीयत खुद तो ठीक नहीं कर सकती ना। आपको मछली चाहिए? इनको देखिए मछली चाहिए, हमेशा मछली चाहिए होता है। और ये पूछ रहे हैं कि लाइक मुझे अगर गोल्ड फिश के साथ ये छोटे छोटे मछली रखती है तो खा लेगा। ये हम लोग का लगेगा अभी यूट्यूब का स्टिकर। हाँ, अच्छा लगेगा अभी। देखो लग गए हम लोग का स्टिकर। कैसा लग रहा है? बढ़िया है ना? ट्रैवलिंग बर्ड, ट्रैवलिंग बर्ड। थोड़ा साफ करके रखना, नहीं तो गंदा। और ये भैया तो लाइक हम लोग पहचानते ही हैं, हमेशा आते हैं, सही लगाते हैं सब कुछ। 80 रोड में आने से और लाइक कोई दुकान में जाने का जरूरत नहीं है, यहाँ पे आके सब लगाइएगा आप, बहुत कम में कर देते ये। तो मैं तो लाइक बाइक का सब चीज़ इनसे ही करवाया हूँ, जो लिया ये सब लाइट साइट सब कुछ यहाँ से लिया। अच्छा लग रहा है, थैंक यू। और अभी हम लोग यहाँ से निकलेंगे, कहीं पर जाएंगे और जाके आप लोगों को मिलते हैं। नहीं पुचका खाने जाएंगे बोलो। हाँ, इनको पुचका खिलाना भी है मेरे को। पुचका खिलाएंगे क्योंकि लाइक पार्टी की तरफ से। ओके, बस चलिए चलते हैं। और अभी हम लोग आ गए हैं एक रेस्टोरेंट में, जो हमेशा यहाँ ही आते हैं हम लोग, क्वींस रेस्टोरेंट में। हम लोगों को लगा था कि हम लोग पुचका खाएंगे, लेकिन पुचका खाने की मन नहीं। अभी टाइम हुआ है आपका 4:30, तो अभी पुचका नहीं खाएंगे, थोड़ी देर बात करेंगे। तो अभी आज पता है ट्रीट इनके नाम पे और ये और लाइक अच्छा वाला ये खा रही है और बुरा वाला मुझे खिला रही है। हाँ, तो मैंने बोला एक दिन खाओ, तुम भी क्या खाओगे, पुचका नहीं खिलाएंगे। तो अभी हम खाएंगे मोमोज, और उसके बाद शायद इवनिंग हम लोग खाएंगे पुचका। और अभी नहीं खाएंगे पुचका, पेट खराब नहीं करना है मोमो खाने के बाद ना। ठीक है, कोई बात नहीं। खाना नहीं अभी दीजिए फिर अभी। हाँ, अभी वेट करते हैं मोमोज के लिए। तो हम लोग ने वहाँ पे खा लिया, फिर वहाँ से मैं इनके घर के पास तक आ गया। इनको अभी मैं छोड़ दूँगा घर पे। और उसके बाद ये चलते हैं कि अपने हाँ, इन्होंने पुचका नहीं खिलाया, लेकिन और मोमो खाया यार। मोमो खाया, लेकिन उसका तो पेंडिंग रहेगा, वो आपका पार्टी था। वो
आपको खिलाना ही पड़ेगा वो आपका मतलब अब जिम्मेदार है उसका। हाँ, मैं कल परसों खिला दूँगी। खिलाना ही पड़ेगा, उपाय नहीं है आपका। खिला दूँगी। हाँ तो अभी अभी आज का ब्लॉग हम यही ख़त्म करते हैं। तो अगर ब्लॉग अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और अच्छे ब्लॉग देने के लिए हम लोग ट्राई करेंगे। हाँ तो मिलते हैं एक नए ब्लॉग पर। टिल देन Till then, टाटा, ta-da, बाय बाय।